तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo T4X 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं, मोनो ऑडियो। यह सेटिंग बंद होता है आपके फ़ोन में। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका Vivo T4X 5G का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने Vivo T4X 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो सेटिंग्स में आना है। सेटिंग्स में आने के बाद सबसे पहले आपको पहला सेटिंग करना है, साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है आपको। यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर वॉल्यूम का ऑप्शन मिलेगा, इसको ऑन कर देना है। मीडिया वॉल्यूम को ऑन करने से आपका साउंड काफ़ी एनहांस हो जाता है। अब आपको इसमें बैक आना है। अब आपको शॉर्टकट एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलता है एसेबिलिटी का, नीचे आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको ऑडियो एडजस्टमेंट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको मोनो ऑडियो सेटिंग मिल जाएगा। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में बंद होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। इससे आपका Vivo T4X 5G का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। यह सेटिंग कंप्लीट कर देंगे तो आपका साउंड काफ़ी इंक्रीज हो जाता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो अब आपको आना अपन फ़ोन के नीचे यहाँ पे अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है और बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। तो दोस्तों अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको एक सेटिंग दिखाता है, यहाँ पर सिस्टम पर आपको क्लिक करना है। सिस्टम का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे डेवलपर ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। अब आपको इसमें नीचे आना, मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ आपके Vivo T4X 5G फ़ोन के। यहाँ पर आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलता है डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। यह सेटिंग आपके साउंड को इंक्रीज करने के लिए दिया होता है। तो यदि आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो इस सेटिंग को ऑन कर लेना। इस सेटिंग को ऑन कर लेंगे तो आपका साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाएगा। तो यही आपको 3 इंपॉर्टेंट सेटिंग करना है। और अपने फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।